Hello class, welcome back to your maths class after your summer break. So class, from now onwards I'm going to take your maths. Okay, so as far I know you all have completed chapter 1 is completed. Now we have to move towards chapter 2. Now chapter 2 is about the two basic mathematical operators, that is additions and subtraction. That we have to do two basic mathematical operations we have to do in chapter 2. Now what we are going to do today, as we have completed chapter 1 we have completed, now we have to do chapter 2. अभी चैप्टर टू में वी आर हैविंग टू थिंग्स टू कवर, दैट इज वन इज एडिशन एंड द अदर वन इज सब्ट्रैक्शन. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू टुडे, फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद एडिशन. फर्स्ट वी विल कवर द एडिशन टॉपिक एंड देन वी विल मूव टुवर्ड द सब्ट्रैक्शन. सी द टर्म एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, यू ऑल आर वेरी मच अवेयर अबाउट द टर्म एडिशन एंड द सब्ट्रैक्शन. These two terms are very much clear to you all. ठीक है, तो अभी हमने क्या करना है, फर्स्ट वी विल स्टार्ट द एडिशन. चैप्टर 2 वी हैव टू स्टार्ट एडिशन. ओके, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट एडिशन, सो नाउ व्हाट इज एडिशन बेसिकली. सी व्हेनेवर we group the object collectively, when we put the object in a we are having a few things. theek hai, suppose I am having two or three chalks here with me. Yeah, I'm taking a very simple example. I'm having two chalk. theek hai, to abhi kya hai, mere paas two chalks hai. theek hai, abhi mere paas two chalk hai. What happen? I get one more chalk. आ गया मेरे पास one more chalk. अब बताओ how many chalk do I have right now? 1, 2, 3. Very easy addition, है ना? ठीक है, so I am having 3 chalks. ओके क्लास, सो व्हेन वी टॉक अबाउट एडिशन व्हाट वी डू, वी ग्रुप द नंबर टुगेदर, वी पुट द नंबर टुगेदर. ठीक है, सपोज इफ देर आर, इफ इट इज अ बॉल एंड दिस वन इज ऑल्सो अ बॉल and this one is also a ball. ठीक है, now this ball is full of chalks. this ball is full of chalks, or you can take marble also. so in this ball there are red marbles. ठीक है, and similarly in this ball I'm having blue marble. so यहाँ पे red marble है मेरे पास, यहाँ पे मेरे पास क्या है, blue marble है. तो दो color के marble मेरे पास हो गए, one is blue and another one is red. अभी देखो what happen, क्या होगा अगर मैं red marble and blue marble, दोनों marble मैं इस दूसरे pot में गिरा दू, डाल दू. What will happen if I put both the marble in this pot? ठीक है, तो अभी इसमें ढेर सारे marbles आ गए. हमने क्या किया, दो अलग अलग चीजें थी उन्हें हमने कलेक्ट करके एक जगह डाल दिया. दो अलग अलग सी चीजें थी उन्हें हमने क्या किया, कलेक्ट किया और एक जगह डाल दिया. ब्लू मार्बल एंड रेड मार्बल दोनों को हमने इसमें डाल दिया. तो इसमें जो मार्बल गए वो क्या हुए, वो हुए ना रेड प्लस ब्लू मार्बल. ठीक है, तो दिस इज व्हाट एडिशन.
तो अभी देखो एडिशन में आज हम क्या करेंगे, देखो ये तो मैम ने बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल दिया, ये सारी चीजें यू विल टेल कि मैम वी आर वेरी मच अवेयर अबाउट दिस ऑल द थिंग्स दैट यू आर टेलिंग अस, वी आर वेरी मच अवेयर अबाउट दिस, वी आर नो वी डो कि वी एड वन चॉक इन टू चॉक वी विल गेट थ्री चॉक एंड ऑल दिस स्टफ्स फाइन. Now class the next thing that we have to do, जो अगली चीज हमने करनी है तो addition topic में before moving to with the question, तुरंत ही question की तरफ jump करने से पहले हम आपको properties of addition के बारे में आज हम बात करेंगे. Today we will talk about properties of addition, but before moving to with properties of addition, there is one more thing that I'm thinking to tell you, and that thing is two basic things. See, two terms that are related to addition. So, sabse pehle what I'm going to tell? I'm going to tell you two very basic thing about addition. I hope most of you are aware about this. But kyunki hum ek naye chapter ki taraf chale hain, so we must know about these things. Now, see. अभी देखो जो हम करने जा रहे हैं दैट थिंग दैट टॉपिक इज कॉल्ड टर्म्स ऑफ या टर्म्स रिलेटेड टू एडिशन, टर्म्स रिलेटेड टू एडिशन. अच्छा अभी बहुत के मन में ये बात आएगी कि मैम इसे लिखना है, अभी नहीं लिखना, अभी सिर्फ समझना है, मैम विल टेल यू व्हेन यू हैव टू राइट एनीथिंग फाइन. तो अभी बस हम समझेंगे टर्म्स रिलेटेड टू एडिशन, कुछ ऐसे टर्म्स जो कि एडिशन से रिलेटेड हैं. नाउ द फर्स्ट सच टर्म इज एडेड, जो सबसे पहले एक ऐसा टर्म हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो पहला टर्म है addend. So the first term is addend. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, सबसे पहला टर्म जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है addend. ठीक है, अभी देखो addend and the second term is sum. अब भाई ये addend क्या होता है और sum क्या होता है. Now आप में से बहुत बच्चे ऐसे होंगे जिनको सम तो पता होगा, सम के बारे में एक आइडिया होगा, सम के बारे में आप लोगों को एक आइडिया होगा कि सम क्या चीज होती है वो आपको पता होगा आई थिंक. एडेंड में ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज होंगे कि ये व्हाट इज दिस एडेंड. नाउ लेट अस टेक वन एग्जांपल क्वेश्चन बेस्ड ऑन एडिशन. सो हियर आई एम गोइंग टू टेक वन क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन गोज लाइक 2, 8, 9, 3, ठीक है 2, 8, 9, 3 प्लस 1, 1, 1, 1, चलो इसको 3 कर लेते हैं. तो एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन मैंने लिया जहां पे 2833 में आपने ऐड करना है 1111. एक बहुत ही सिंपल सा बेसिक क्वेश्चन 2833 एंड देयर यू हैव टू ऐड 1111. ठीक है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है. चलो तो टर्म्स रिलेटेड टू एडिशन. अच्छा ठीक है, तो चलो पहले इस क्वेश्चन को हम कॉलम वाइज मेथड में लिख लेते हैं. ठीक है, लेट अस राइट दिस क्वेश्चन इन कॉलम वाइज मेथड. तो 2833 एंड हियर वी हैव टू ऐड 1111. दो इन टर्म्स को हमने क्या किया, हमें ऐड करना है. नाउ वन शुड ऑलवेज स्टार्ट एडिंग फ्रॉम द वंस प्लेस, यूनिट प्लेस से या वंस की प्लेस से ही हम हमेशा क्या शुरू करते हैं, वी ऑलवेज स्टार्ट एडिंग द स्टफ्स इन फ्रॉम द वंस प्लेस. वंस प्लेस से ही हम हमेशा एडिशन क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं. तो यहां पे वंस प्लेस पे व्हाट आई एम हैविंग एट वंस प्लेस, या कुछ बच्चे यूनिट प्लेस कहते होंगे, तो
ठीक है। अभी देखो क्या है, वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है, वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, ये दो हमारे पास हो गए। अब हमें शुरू करना है, तो हम जैसे कि मैम ने बताया कि वी शुड ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम वंस प्लेस, तो वंस प्लेस पे हमारे पास क्या है, वी आर हैविंग थ्री एंड वन, तो वंस प्लेस पे मेरे पास है थ्री प्लस वन, टेंथ प्लेस पे क्या है मेरे पास थ्री एंड वन, हंड्रेड प्लेस पे क्या है मेरे पास एट एंड वन, थाउजेंड प्लेस पे क्या है मेरे पास टू प्लस वन। चलो अभी इधर वन प्लेस पे क्या है थ्री एंड वन, तो व्हाट वी विल गेट व्हेन वी विल ऐड थ्री एंड वन, थ्री एंड वन ऐड करेंगे तो क्या आएगा फोर, अ वेरी बेसिक क्वेश्चन, फोर वी हैव गॉट हियर, फोर वी विल गॉट हियर, फोर वी विल गेट हियर, नाउ एट प्लस वन नाइन एंड टू वन थ्री, नाउ थ्री प्लस वन फोर, देन अगेन फोर, एट प्लस वन नाइन एंड टू वन थ्री। अच्छा अभी देखो हमने किया क्या, हमने इस क्वेश्चन का शुरुआत किया वंस प्लेस से, वी हैव स्टार्टेड दिस क्वेश्चन फ्रॉम द वेरी वंस प्लेस, फर्स्ट प्लेस से शुरू किया, वंस प्लेस से हमने इस क्वेश्चन को क्या किया, हमने इस क्वेश्चन को वंस प्लेस से स्टार्ट किया, ये हमारा आंसर आ गया। नाउ क्लास लेट अस टॉक अबाउट द एडेंड एंड द सम, अब ये क्या है एडेंड क्या है भाई और सम क्या है, इनके बारे में भी समझ ले, मेन टॉपिक तो यही है हमारा कि भाई एडेंड क्या है और सम क्या है, ठीक है। देख दो नंबर जिनको आप जोड़ रहे हो, ठीक है, दो नंबर जिनको आप जोड़ रहे हो वो नंबर होते हैं आपके एडेंड, दो नंबर जिनको आप जोड़ रहे हो वो एडेंड होते हैं, और उन दोनों का जो रिजल्ट आता है, उन दोनों को जोड़ दिया, अभी जो आंसर आया दैट आंसर इज योर सम, फाइंड द सम ऑफ, मतलब उनका ग्रुप पता करो, उनका एडिशन पता करो। अभी दो नंबर जिनको हम जोड़ रहे हैं, अब यहाँ पे हम किनको जोड़ रहे हैं या किनको ऐड कर रहे हैं, अभी देखो यहाँ पे वी आर एडिंग ये नंबर एंड ये नंबर, दीज टू नंबर आई एम एडिंग, ठीक है, यहाँ पे आई एम एडिंग दीज टू नंबर, ठीक है, 2833 1111, इन दो नंबर को हम जब जोड़ रहे हैं सो कॉल्ड ऐड कर रहे हैं, तो भाई क्या हो रहा है 2833 1111, ये दोनों क्या है दीज टू नंबर आर आवर एडेंड, एंड दिस इज द रिजल्ट ऑफ द एडिशन, द रिजल्ट ऑफ द एडिशन इज व्हाट, द रिजल्ट ऑफ द एडिशन इज आवर सम, समझ में आया। तो जो दो नंबर जिनको हम जोड़ते हैं वो क्या होते हैं एडेंड होते हैं, और जो उनका रिजल्ट आया जैसे दिस इज द रिजल्ट, तो अब जब ये रिजल्ट आया तो ये क्या हुआ सम, फिर से टू नंबर जिनको हम जोड़ रहे हैं वो हुए एडेंड, जो आंसर आया वो क्या हुआ, वो हुआ उसका रिजल्ट, एज सिंपल एज दैट, हो गया भाई इतना समझ में आ गया। अच्छा ठीक है, अगर किसी को कोई डाउट होता है इससे रिलेटेड तो या फील फ्री टू टेक्स्ट मी और यू कैन मेल मी ऑल्सो, फाइन। अच्छा ठीक है क्लास, अभी लेट अस मूव अहेड, दिस थिंग इज क्लियर नाउ, तो टर्म्स रिलेटेड टू एडिशन इसलिए ना एक बात आती है कि भाई टर्म्स क्यों बताया, पहली बात तो ये कि जब एडिशन कर रहे हैं तो टर्म्स पता होने चाहिए थे, पता होना चाहिए था ना भाई कि एडेंड क्या होता है सम क्या होता है, ठीक है। सेकेंड थिंग ये कि जब हम प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, मतलब प्रॉपर्टीज, अब नेक्स्ट टॉपिक जो मैं शुरू करने वाली हूँ वो है प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, तो जब अब हम प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन शुरू करेंगे तो उसमें हमने क्या करना है, प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन में वहां पे मैं ये दोनों टर्म्स का यूज करूंगी। अच्छा एक चीज और, हो सकता है कोई बच्चा बोले कि मैम एडिशन की प्रॉपर्टी क्यों बुक में तो है नहीं, बेटा एडिशन करने के लिए टू नो हाउ टू सॉल्व एडिशन यू मस्ट बी अवेयर अबाउट द फैक्ट ऑफ प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, ठीक है। चलो भाई शुरू करते हैं, नाउ सो द नेक्स्ट टॉपिक
एडिशन का हमने क्या, अगला टॉपिक हमने क्या करना है एडिशन का, अभी तो टर्म्स देखा, अब जो अगला टॉपिक हम एडिशन का करने जा रहे हैं वो है प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, दिस इज द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी हैव टू डू, लेट अस स्टार्ट। सो द वेरी फर्स्ट प्रॉपर्टी दैट आई हैव टू टेल यू, द वेरी फर्स्ट प्रॉपर्टी इज द ऑर्डर प्रॉपर्टी और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। तो जो सबसे पहली प्रॉपर्टी अब हम पढ़ने वाले हैं वो है ऑर्डर प्रॉपर्टी, ठीक है। जो सबसे पहली प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे वो है ऑर्डर प्रॉपर्टी, ऑर्डर प्रॉपर्टी और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अभी देखो व्हाट हैपनिंग इन दिस प्रॉपर्टी। अच्छा चलो एक सवाल का जवाब दो मेरे, तुम लोग हियर आई एम हैविंग थ्री चॉक्स राइट नाउ, ये कितनी चॉक है वन, ये कितनी चॉक है टू, एड वन एंड टू, वन में टू एड करो व्हाट यू विल गेट, वन वन में आपने क्या ऐड करना है टू, व्हाट यू विल गेट वन टू थ्री। अभी चलो अब बताओ, अभी टू इज साइड वन इज साइड, विल इट ब्रिंग एनी डिफरेंस, क्या कोई डिफरेंस आ रहा है, टू में वन ऐड करो व्हाट यू विल गेट थ्री, समझ में आया नहीं आया, चलो अभी बोर्ड पे समझेंगे, मैम कहना क्या चाह रही थी। अभी देखो क्या है कि ऑर्डर प्रॉपर्टी में क्या होता है कि आप किसी नंबर को किसी भी तरह से अरेंज करो अल्टीमेटली और आंसर विल बी सेम। चलो एक सिंपल सा क्वेश्चन लेके देखते हैं, मतलब मान लो मैम मुझे एग्जांपल मान लेते हैं इसको, और मुझे फोर प्लस थ्री करना है। अभी देखो इतना छोटा नंबर लिया समझाने के लिए, ये नहीं कि मैम मुझे तो ये आता था, फोर प्लस थ्री तो बहुत सिंपल होता है, करेक्ट ना, चलो बताओ फोर प्लस थ्री कितना होता है, फोर प्लस थ्री फाइव सिक्स सेवन, ठीक है हमारा आंसर कितना आया सेवन। अच्छा अब बताओ क्या होगा अगर मैं थ्री प्लस फोर कर दूं, क्या आंसर चेंज हो जाएगा, फाइंड आउट द आंसर, विल इट ब्रिंग एनी डिफरेंस इन द आंसर, फाइंड आउट द आंसर। नो इट विल नॉट ब्रिंग एनी डिफरेंस इन द आंसर। अभी देखो फोर प्लस थ्री सेवन, थ्री प्लस फोर वी विल गेट सेवन, सेवन सेवन विल रिमेन द सेम, गॉट इट। मतलब क्या हुआ कि अगर आप नंबर्स के ऑर्डर को भी चेंज कर देते हो, अगर आप नंबर के ऑर्डर को भी बदल देते हो, इफ यू विल चेंज द ऑर्डर ऑफ द नंबर, इफ यू विल चेंज द पोजिशन ऑफ द एडेंड, ऑर्डर ऑफ द एडेंड, देन ऑल्सो योर आंसर, देन ऑल्सो योर सम विल रिमेन द सेम। अभी देखो दोनों जगह आंसर सेवन आया, वेदर यू विल एड फोर प्लस थ्री और यू एड थ्री प्लस फोर, योर आंसर विल रिमेन द सेम, फाइन। चलो भाई अब ये हुआ, अभी इसकी डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। तो द सम ऑफ टू नंबर डज नॉट चेंज व्हेन द ऑर्डर ऑफ द एडेंड इज चेंज, इसीलिए इसी दिन के लिए एडेंड बताया था तुम लोगों को। ओके द सम ऑफ टू नंबर्स
द सम ऑफ टू नंबर्स डज नॉट चेंज when the order of the addend is changed. When the order of the addend is changed. अभी कहने का मतलब क्या फिर से समझो. द सम ऑफ टू नंबर डज नॉट चेंज. दो नंबर का सम तब तक नहीं बदलेगा, मतलब नहीं बदलेगा अगर आप क्या करते हो उन नंबर की पोजीशन को भी अगर आप हेर फेर कर देते हो, इधर का उधर करते हो, देन ऑल्सो उस नंबर का आंसर नहीं चेंज होगा. चलो अब एग्जांपल से समझते हैं. ठीक है, अभी यहां पे आई एम गोइंग टू टेक टू एग्जांपल. हियर आई विल ऐड 1, 2, 3, 4 with 4, 3, 2, 1 and this side I will do the opposite. 4, 3, 2, 1 and I will add 1, 2, 3, 4. चलो भाई दोनों के आंसर को कैलकुलेट करिए. कमर कैलकुलेट करिए. हो गया बच्चे. कंप्लीटेड. अच्छा चलो, तो जैसा कि मैम ने बताया था कि वी विल ऑलवेज डू द एडिशन फ्रॉम द वंस प्लेस. वी विल ऑलवेज डू द एडिशन फ्रॉम द वंस प्लेस. तो करके देखते हैं. 4 + 1 = 5, 3 + 2 = 5, 3 + 2 = 5 and 4 = 5. Strange. 4 + 1 = 5, 3 + 2 = 5, 3 + 2 = 5 and 4 = 5. आंसर क्या है भाई? दोनों कंडीशन में आंसर सेम आया है, isn't it? तो ऑर्डर प्रॉपर्टी या कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन क्या स्टेट करती है? वो ये कहती है कि अगर जिन दो नंबर्स को आपने ऐड करना है, अगर आप उनकी पोजीशन भी चेंज कर देते हो, अगर आप उनकी पोजीशन चेंज कर देते हो तब भी उन नंबर्स के एडिशन में, मतलब उन नंबर का जो आंसर आएगा उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा. उन नंबर्स के आंसर्स में बिल्कुल कोई सा भी चेंज नहीं आएगा. दिस मच इज क्लियर टू यू ऑल हियर. नाउ क्लास मूविंग टूवर्ड द प्रॉपर्टीज नंबर 2. प्रॉपर्टी 2 पे चलते हैं. सो आई एम गोइंग टू रेज द बोर्ड. यू वांट टू नोट इट डाउन, लीव इट. डोंट नोट इट डाउन, आई विल गिव यू पीडीएफ इन योर ऑनलाइन क्लास. नो नीड टू नोट डाउन फ्रॉम हियर. जो चीजें नोट डाउन करनी होंगी वो मैम बता देंगी कि इसको नोट डाउन करो. ओके, नाउ क्लास नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द सेकेंड प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन, दैट इज ग्रुपिंग प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. सेकेंड प्रॉपर्टीज इज ग्रुपिंग प्रॉपर्टी और ग्रुपिंग और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. ग्रुपिंग और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. अभी देखो ग्रुपिंग प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सिमिलर टू ऑर्डर प्रॉपर्टी, बस थोड़ा सा डिफरेंस है. अब दूसरों समझ लो. अभी इसमें क्या है कि अगर हम 2 से ज्यादा नंबर को ऐड करें, सपोज इफ आई एम एडिंग 3 नंबर से मेरा मतलब क्या है, एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे. नाउ सपोज अगर मुझे
ऐड करना है 8 प्लस 2 प्लस 1, ठीक है। 8 और 2 को मैं पहले ऐड करूंगी और उसके बाद मैं 1 को इसमें ऐड करूंगी, ठीक है। ब्रैकेट का क्या मतलब हुआ कि 8 और 2 को पहले ऐड कर दिया और उसके बाद फिर हमने 1 को ऐड किया। पर चलो देखते हैं आंसर कितना आता है। तो 8 प्लस 2 ऐड किया तो कितना आएगा, 8 प्लस 2 वी विल गेट 10 एंड 1 11। ये आ गया भाई 11 आंसर आ गया। अच्छा ठीक है, टेकिंग द सेम नंबर अभी व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम गोइंग टू ऐड 2 प्लस 1 I am going to do 2 plus 1 and then I will add 8. So 2 plus 1 what I will get 3, right? 2 plus 1 I will get 3 and 8 plus 3 9, 10, 11. See, in both the cases our answer is same irrespective of how we have arranged the number. How we have arranged the number doesn't matter. नहीं मैटर करता कि आपने नंबर को किस तरह से अरेंज किया है, इस बात का बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने नंबर को किस तरह से अरेंज किया है। मतलब 8 प्लस 2 को मैंने पहले ऐड करके 1 बाद में प्लस किया, अभी क्या 2 और 1 को ऐड किया और 8 को बाद में ऐड किया, तो इससे एडिशन में कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप किस नंबर को पहले ऐड कर रहे हो। अभी ये तो बहुत सिंगल डिजिट छोटे छोटे से नंबर है, बड़े बड़े से नंबर करके देख लेते हैं भाई। क्या कर सकते हो, ग्रुप कर सकते हो अपनी सहूलियत के हिसाब से, उससे आंसर में डिफरेंस नहीं आएगा। नाउ सपोज 24 प्लस 12 प्लस 13, ठीक है, और यहां पे भी मैंने लिया 24 प्लस 12 प्लस 13, लेट अस सी दोनों का आंसर सेम आता है या डिफरेंस आता है, ठीक है भाई। देख लें कि दोनों का आंसर सेम आ रहा है या अलग अलग आंसर आ रहा है। तो कैसे पता करेंगे, पहले ग्रुपिंग इसको कर दिया और यहां पे मैंने ग्रुपिंग इन दोनों की कर दी। चलो भाई ऐड करो 24 एंड 12 को ऐड करो, चलो चलो जल्दी करो 24 और 12 को ऐड करो, कितना आया 36 प्लस 13 कितना आया 49। अल्टीमेटली मेरा आंसर 49 आ रहा है। क्या किया 24 और 12 को ऐड किया, कुछ आंसर आ गया, उसमें मैंने 13 ऐड कर दिया, मेरा आंसर 49 आ गया। अभी देखो उस साइड मैंने क्या करना है, उस साइड 12 और 13 ऐड होगा, उस साइड क्या होगा 12 और 13 ऐड होगा पहले। चलो भाई करके देखते हैं, 24 था, अभी इसमें 12 और 13 ऐड करो कितना आएगा 12 प्लस 13 3 प्लस 2 5 1 2 25। अभी देखो जब तुम 24 और 25 को ऐड करोगे तो आपने कितना मिलेगा 29, क्यों सॉरी इट विल बी 49, ठीक है। अभी देखो क्या अंतर आया, कोई नहीं, नंबर की ग्रुपिंग हमने दूसरे तरीके से की बट अल्टीमेटली जो हमारा आंसर आया, हियर ऑल्सो आई एम हैविंग 49 एंड दैट साइड ऑल्सो आई एम हैविंग 49, 49 49 वी आर हैविंग इन बोथ द साइड्स, सो हमारा आंसर क्या है इक्वल है। दैट मीन्स आप नंबर को किसी भी तरह से क्या कर सकते हो, यू कैन ग्रुप नंबर इन एनी वे यू वॉन्ट, आपकी जिस तरह से इच्छा हो उस तरह से आप नंबर को क्या कर सकते हो, यू कैन ग्रुप नंबर। एडिशन में इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि आपने नंबर को ग्रुप किस तरह से किया था। अभी देखो आज का टाइम ऑलमोस्ट ओवर हो रहा है, अभी हमें एक दो प्रॉपर्टीज और पढ़नी है। अब कल की क्लास में मैं कुछ क्वेश्चंस कराऊंगी जो कि प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन पे बेस्ड होंगे, ठीक है क्लास। एंड उसके बाद वाली क्लास में हम क्या करेंगे, आफ्टर दैट वी विल मूव टूवर्ड द फुल फ्लेज क्वेश्चन ऑफ एडिशन, मतलब थोड़ी क्वेश्चन आपकी बुक से लेके कुछ क्वेश्चन अपने साइड से लेके मैम विल कैरी ऑन, ठीक है। So, sorry for that interruption. Okay, class. So, class, this is it for today and bye-bye.